सो आप सबका वेलकम है फिर से एक और नए व्लॉग में। आज है अपने पास R15M और इसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है एक्रा का फुल सिस्टम। तो आज देखते हैं क्या साउंड है इसकी, चलाते हैं इसको धीरे धीरे बढ़िया आराम से। ब्रेकिंग तो भाई बहुत अच्छी है बाइक की, लाजवाब भाई, एकदम क्विक रिस्पॉन्स। ये देखो भाई, ब्रेकिंग तो A1 है। ये देखो भाई, आगे धीरे होता है क्योंकि आगे चेक पॉइंट है, थोड़ा धीरे हो जाता है। जैसे चेक पॉइंट क्रॉस हो जाएगा इसके बाद करेंगे थोड़ा रेव। रेड लाइट है ज़्यादा देर की, अपन आते आगे से घूम के। भाई नो डाउट बाइक भागने में एक नंबर है, कोई जवाब नहीं भाई। भाई एकदम कॉम्पैक्ट फन मशीन है, फन। इससे मज़ेदार और कुछ नहीं है भाई, एकदम। आवाज़ सुनो आप। डाउन शिफ्ट, ये एक और डाउन शिफ्ट। So I hope
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। सो वीडियो करते हैं यहीं पे एंड।